हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल ट्विक्स। आज फिर से एक नया वीडियो लेके आपके पास आया हूँ मैं। देखिए, एक प्रिंटर हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है। इसका ब्रांड है एप्सन और मॉडल नंबर है 3150 L3150। तो यही देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। ये ऑल इन वन प्रिंटर होता है जिसमें आप स्कैन, कॉपी, प्रिंट तीनों कर सकते हैं। सबसे पहले प्रिंटर को ऑन कर लीजिए। हेड फास्ट मूव हो रहा है और आवाज़ के साथ स्टॉप हो जा रहा है। आइए एक बार फिर से देख लेते हैं। इसका कवर हमने ओपन कर लिया है। प्रिंटर को एक बार फिर से बंद करके आपको दिखाता हूँ एग्जैक्ट क्या हो रहा है। देखिए, हेड लेफ़्ट और राइट की तरफ फास्ट मूव करके बीच में आके रुक जाता है। फ्रेंड्स, मैंने सेम प्रॉब्लम पहले भी फेस किया था और इस तरह का वीडियो मैंने बनाया है पहले भी। इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि जो हेड केबल होता है फ्रेंड्स, इसमें जो हेड केबल होता है उसमें दिक्कत होता है। प्रिंटर कैसे खोलते हैं इसका वीडियो मैंने पहले भी बहुत बनाया है। मेरी पिछली वीडियो जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पर दो स्क्रूज होते हैं, उनको ओपन करना होता है। ओपन करने के बाद ये आप ऊपर की तरफ ऐसे उठा सकते हैं इसको। ये स्कैनर यूनिट ऊपर आ जाता है। देखिए, ये जो पतली वाली केबल होती है उसका प्रॉब्लम हो सकता है। तो एक बार प्रिंटर को हम बंद कर लेते हैं। बंद करके इसके सारे केबल्स को रिमूव कर दीजिए। केबल रिमूव करने के बाद एक बार आप चेक कर लीजिए केबल। यहाँ पर केबल मुड़ा हुआ है, कटा, थोड़ा सा कटा भी लग रहा है। देखिए, ये पतली वाली केबल कट गया है मुड़ मुड़ के। देखिए, ऐसे मुड़ता है तो ये कुछ दिन बाद ये कट जाता है। ये कटा हुआ है। तो आइए देखते हैं इस केबल को कैसे चेंज कर सकते हैं। इससे पहले अभी क्या कीजिए, केबल को चेंज करने से पहले आप स्कैनर यूनिट को बिल्कुल अलग कर लीजिए। यहाँ से केबल्स होता है, इसको रिमूव कर लीजिए, हटा लीजिए। साइड कवर को भी आप हटा सकते हैं। इस तरह का अपने और खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। सारे केबल्स निकाल लीजिए। स्कैनर यूनिट भी निकाल लीजिए आप। स्कैनर यूनिट को आप अपने लेफ़्ट की तरफ खींचेंगे तो ये उसके बाद ऊपर करके आप इसको बाहर कर सकते हैं। इसको एक सुरक्षित स्थान पर रख दीजिए। यहाँ से आपको ये केबल पूरा सेट ओपन निकालना पड़ेगा बाहर। यहाँ देखिए, ये भी ओपन करना पड़ेगा। ये केबल यहाँ से निकाल के इसको निकालने के बाद यहाँ से इसको निकाल सकते हैं। इसको खोलना पड़ेगा। ये केबल हेड पे गया हुआ है। हेड से यहाँ पर इसका कनेक्टर है। इसको ये केबल चेंज करना है। आप इस बार देख सकते हैं, पिछली वीडियो मैंने केबल कैसे चेंज करते हैं दिखाया नहीं था।
इस वीडियो में आप देख सकते हैं केबल कैसे चेंज करते हैं।
फ्रेंड्स, सारा कुछ देख लीजिए, सही से आपने केबल्स वगैरह लगाया है नहीं। उसके बाद साइड पैनल को भी लगा दीजिएगा। और एक बार टेस्ट कर लेते हैं। पेपर डाल के एक बार हम कॉपी करके चेक कर लेते हैं कि हमने जो काम किया वो सही किया है नहीं किया है। इस तरह का वीडियो मैं हमेशा लाते रहता हूँ। सो वीडियो पूरा देखें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरा आने वाला वीडियो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अभी तक तो कोई एरर नहीं आया है, कोई लाइट नहीं जला है। देखिए पेज भी प्रॉपर पिक किया है। प्रिंट तो आ रहा है लेकिन प्रॉपर नहीं आ रहा है। इसका हेड क्लीनिंग करना पड़ेगा। सो एक बार इसको आप अपने कंप्यूटर से अटैच करें और हेड क्लीन कर लें। हेड क्लीनिंग का भी मैंने वीडियो बहुत बनाया है, आप एक बार मेरे पिछले वीडियो से जाके देख सकते हैं। तो प्रिंटर ये जो मेन प्रॉब्लम था, जो फ्लेक्स केबल ख़राब हो गया था हेड में जो जाता है, वो सेंसर केबल ही है। वो हेड को इंस्ट्रक्शन देता है कि कब मूव करना है कब नहीं करना है। तो वो केबल चेंज करने के बाद हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। सो फ्रेंड्स, please subscribe my channel and press the bell icon. Thank you for watching. Thank you.